हाय फ्रेंड्स, वेलकम ऑन यूरपीडिया एंड माय दिस वीडियो इज रिलेटेड टू द कंटेंट फॉर फूड टेक्नोलॉजी स्टूडेंट्स हु आर गोइंग टू राइट द मेंस एग्जाम ऑफ सीजीपी डीटीएम कंट्रोलर जनरल पेटेंट डिजाइन एंड ट्रेडमार्किंग व्हिच इज शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 25th January 2024. सो एज यू नो यूरपीडिया इज द ओनली प्लेटफॉर्म व्हिच इज प्रोवाइडिंग यू द मेंटरिंग फॉर राइटिंग प्रैक्टिस फॉर द मेंस एग्जाम डिस्क्रिप्टिव पेपर ऑफ सीजीपी डीटीएम. Food technology students are going to write this exam. The probability of you guys of selection is very high. So if you have written the preliminary, please, you know, do the practice of writing. Every day write the one question and write the answer for that and do a lot of practice. Writing practice can give you an edge compared to your other peers. Europedia always provides 30% of its, intellectual property, that is content free of cost to the students. It is in that line that we are providing this entire document which I am going to discuss with you and many other questions and material content to all of you. If you are from food technology, drop your details here in the Google form which is attached. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म है, उसमें अपनी डिटेल डालो और आपको मेल के थ्रू ये सारा के सारा कंटेंट आएगा. फूड टेक्नोलॉजी के हंड्रेड्स ऑफ क्वेश्चंस कवरिंग एंटायर सिलेबस अलॉन्ग विद द सॉल्यूशन. अगर आपको इसका मॉड्यूल लेना है तो यू कैन परचेज द मॉड्यूल ऑल्सो ऑफ यूरपीडिया विच इज़ अवेलेबल. यू कैन डू दैट. कम टाइम रहा है, तैयारी करना स्टार्ट करो. और ये जो हमने सारे का सारा मॉड्यूल बना रखा है, ये जो बेसिकली मॉड्यूल, यू कैन, दिस डिटेल्स आर अवेलेबल फॉर यू. अब ये जो हमारे कंटेंट आप लोगों को मेल के थ्रू भेजा जाएगा, इसमें क्वेश्चन होगा, जैसे डिस्कस द स्ट्रक्चरल हायरार्की ऑफ प्रोटीन्स. वो क्वेश्चन, द मोमेंट यू गेट द क्वेश्चन, ट्राई टू राइट द आंसर ऑफ दैट. The moment you try to write the answer for that, you will see that where you are doing the mistakes. If you want the mentoring for the Europedia mentors, then you can join our module and the mentors will tell you how to write, where you are to remove your mistakes and writing skill ko kaise enhance karna hai, mentors will tell you. Reference answer is also provided by the mentors. तो आप उसका reference answer देख सकते हैं, उसको किस तरीके से करना है. अगर उसने बोला है कि structural hierarchy of proteins बताओ, primary structure, secondary structure, tertiary structure, then you should write it as a heading, primary structure, secondary structure, tertiary structure, and then you have to write it. And अगर suppose आपको diagram वगैरह की requirement पड़ती है तो diagram के through भी तुम्हें explain करना चाहिए. Quaternary structure, so this is a different, primary structure, secondary structure, tertiary structure, quaternary structure, so if there is a requirement of the diagram, then you should make the diagram also. So the mentors of Europedia will provide you the content and you know what is the best answer for particular question. Question ki form mein ye sare ka sara material develop kiya gaya hai. What are the different parameters of protein quality? To agar ye question aaya hai to uska best answer kaisa hoga, wo sare ka sara unhone explain kiya hua mentors ne. Is document ko apne mail account mein aapko ye mil jayega. आप अपना डिटेल प्रोवाइड करना और यहाँ पे मेंटर्स आपको भेज देंगे. डिस्कस इशेंशियलिटी ऑफ अमीनो एसिड्स एंड फंक्शनल प्रॉपर्टीज ऑफ द प्रोटीन. मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ बिकॉज फॉन्ट छोटा है, शायद आपको पढ़ा ना जाए. सो आई एम रीडिंग द क्वेश्चंस. आंसर लिखना स्टार्ट करो. इन द मेन टाइम यू विल गेट दिस इन योर मेल एंड देन यू कैन कंपेयर इट. डिस्कस इशेंशियलिटी ऑफ अमीनो एसिड्स एंड फंक्शनल प्रॉपर्टीज ऑफ द प्रोटीन. सो या, सो जो डायग्राम आपको बनाना है, दैट यू शुड मेक दैट पर्टिकुलर डायग्राम ऑल्सो. Right, so we have taken the diagram from the internet. Essential amino acid play vital roles in different kind of this thing that you should provide. Yeah. Okay, so this entire details you can get in your mail. So that is all the content available to you, all of you. So just go through this. Yeah, and then you know there can be numerical also. Compute the head loss due to pipe friction and power required to maintain flow in circular pipe. So I think आपके पास यहाँ पे fluid का भी एक part होता है food technology के अंदर, तो उसमें किस तरीके से आपने question solve करने हैं वो भी उसने आपको detail दे रखा है. So you can prepare for that also. So detail note on classification, identification and characteristics of bacteria, yeast and mold. तो बैक्टीरिया, ईस्ट एंड मोल्ड के बारे में डिटेल में क्वेश्चंस कैसा बनाया जा सकता है और क्या उसकी डिटेल्स हैं. सो ये सारे का सारा कंटेंट बनाया है जो हमारे फूड टेक्नोलॉजी के एक्सपर्ट हैं. एज यू नो यूरपीडिया ब्रिंग्स ऑन बोर्ड मैनी एक्सपर्ट्स ऑफ डिफरेंट डोमेन्स. डिफ्रेंशिएट बिटवीन क्लास वन क्लास टू प्रिजर्वेटिव्स, तो वो आपका
क्या है क्लास वन क्लास टू प्रिजर्वेटिव्स, कैसे आपने उसका आंसर लगाना है, दैट थिंग इज डन. डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पॉयलेज इन कैंड फूड्स, दैट इज अ क्वेश्चन. तो ये आई थिंक दिस अ सेट ऑफ सम क्वेश्चंस एंड विद द सॉल्यूशन ऑफ दैट मटेरियल. ये आप एक बार लेके इसको गो थ्रू करना और पूरे सिलेबस को कवर करते हुए 100 क्वेश्चंस विच मेंटर्स आर मेकिंग, व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ टी एंड ऑल्सो डिस्कस द प्रोसेसिंग ऑफ टी. सो कवरिंग एंटायर सिलेबस ऑफ फूड टेक्नोलॉजी, 100 क्वेश्चंस एंड देयर सॉल्यूशंस आर बीइंग प्रोवाइडेड टू ऑल ऑफ यू. प्रैक्टिस करो इसको, गो टू द एग्जाम विद फुल प्रिपरेशन एंड आई एम वेरी श्योर यू आर गोइंग टू डू गुड. राइटिंग का प्रैक्टिस करो, हर दिन एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन लिखो डिटेल में, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो मेंटर्स आपको देंगे, उनको गो थ्रू करके जाना. तो राइटिंग प्रैक्टिस इंप्रूव कर लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को रिवाइज कर लो. 25 तारीख को एग्जाम है, डोंट मिस इट. अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है एंड आई एम वेरी श्योर यू कैन कन्वर्ट इट. लुक फॉरवर्ड टू मेंटर यू फर्दर. प्लीज़ प्रोवाइड योर डिटेल्स सो दैट वी सेंड यू एज सून एज पॉसिबल. थैंक यू.